ऐसा दर्द नहीं है नॉर्मल हमेशा बना है, मतलब कभी काल जैसे कि हल्का, मतलब जब हम ऐसे करते हैं ना, मतलब ऐसा दर्द नहीं है नॉर्मल हमेशा बना है, इधर था मतलब कभी काल जैसे कि हल्का, मतलब हल्का जब हम ऐसे करते हैं हल्का कभी काल बार था हमको लगता है इधर था हल्का बेंड दिख ही रहा होगा, तो हल्का जब ऐसे करते थे यहाँ हल्का कभी काल ऐसा लग रहा है बिल्कुल हाँ ऐसा लग रहा है बिल्कुल सर। अभी मतलब दो तीन महीने बस ऐसा दिखा 23 साल सर। अभी मतलब दो तीन महीने बस ऐसा दिखा 23 साल। मैंडिबल आगे कैसे बढ़ता है, यहाँ पर जॉइंट है उसके बढ़ने की वजह से, और जैसे जैसे बढ़ता जाता है तो मैंडिबल आगे की तरफ भागता है। मैंडिबल आगे कैसे बढ़ता है, एक साइड जॉइंट है उसके बढ़ने की साइड का जॉइंट आता है, जैसे जैसे बढ़ता जाता है तो मैंडिबल आगे की तरफ भागता जाता है।